जी। यदि आपको मेरी आवाज़ मिल पा रही हो तो प्लीज़ एक बार कंफर्म कर दीजिए। क्या आपको मेरी आवाज़ मिल पा रही है दोस्तों? एक बार मैं चेक कर ले रहा हूँ। यदि लाइव स्ट्रीम वीडियो आपको दिख रही है तो आप एक बार कमेंट करके बता दीजिए मुझे कि हाँ लाइव स्ट्रीम शो हो रहा है। ठीक है। मैं एक बार अपने स्तर से वेरीफाई कर ले रहा हूँ कि यदि लाइव स्ट्रीम वीडियो आ रही है तो मैं स्ट्रीमिंग स्टार्ट कर दूंगा। जी। यहाँ पे जो अनलिस्टेड में मैं जा रहा हूँ वीडियो को, इसको जब मैं लाइव स्ट्रीम विद टाइपिंग टेक्स्ट, ये टाइटल हो गया, ये नाम हो गया, डिस्क्रिप्शन हो गया, अनलिस्टेड को जब मैं पब्लिक करूँगा नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है रमेश। स्वागत है आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल रमेश टेक जोन में। दोस्तों आज की इस वीडियो में हम चेक कर रहे हैं कि हमारा लाइव स्ट्रीम वीडियो चल पा रहा है क्या। देखिए नोटिफिकेशन आ गया हमारे मोबाइल पे कि लाइव स्ट्रीम चल रहा है। एक बार मैं चेक कर ले रहा हूँ आवाज़ प्रॉपर आ रही है कि नहीं आ रही है। उसके बाद मैं लाइव स्ट्रीम वीडियो को स्टार्ट करता हूँ। अभी यूट्यूब की तरफ से कुछ अपडेट आया है जिसकी वजह से लाइव स्ट्रीम का जो प्रोसेस है थोड़ा सा चेंज हो गया है। ठीक है, बट कोई नहीं, मैंने दोबारा से इसको सीख लिया है। जी, मेरे मोबाइल पे आवाज़ प्रॉपर आ रही है। ठीक है, मैं आज के इस स्ट्रीम वीडियो को चेक करने के लिए बेसिकली शूट कर रहा हूँ, और चेक करने के लिए मैं एक छोटा सा गेम प्ले करके आपको दिखाता हूँ कि किस प्रकार से लाइव में अपनी स्क्रीन को रिकॉर्ड करना है। अगर आपको मेरी आवाज़ मिल पा रही है तो आप हमें कंफर्म करते रहिए कमेंट के माध्यम से। बेसिकली जो वर्ड यहाँ पर ऊपर से आ रहे हैं इनको टाइप करना है। देखिए, और ये एक बच्चों का गेम है बेसिकली टाइपिंग सीखने के लिए। जो अक्षर आप दबाओगे यहाँ पे, वो अक्षर यहाँ पे फायर की तरह से फायर करेगा। ठीक है, बगल में ऐड भी चलता रहता है। जो बच्चे कहते हैं कि मुझे टाइपिंग बहुत बोरिंग लगता है, उन बच्चों के लिए है बेसिकली। टाइपिंग बिल्कुल भी बोरिंग नहीं है, आप गेम की तरह से इसको एंजॉय कर सकते हो। देखा, खेल खेल में बच्चे सीख सकते हैं टाइपिंग को। देख पा रहे होंगे आपको टाइपिंग करने में कितना मज़ा आ रहा है। देखा दोस्तों, हमने किसी तरह करके इसको जीत हासिल कर ली है। और साथ में मैंने स्क्रीन को भी चालू करके देख लिया है, रख दिया है साइड में, ताकि ये पता चलता रहे कि मेरी आवाज़ प्रॉपर आ रही है कि नहीं आ रही है। यहाँ पे बगल में देखिए फ्री फायर का ऐड आ रहा है, फ्री फायर मैक्स का। साथ में ये ग्रांड टफ ऑटो सन एंड्रेस का ऐड आ रहा है, डॉक्टर ड्राइविंग का ऐड आ रहा है। मतलब ये वाले गेम भी यहाँ पे साथ में खेल सकते हो अगर खेलना चाहो तो। ठीक है, बट अभी मैं सिर्फ इस टेस्ट के लिए इस स्क्रीन को रिकॉर्ड कर रहा हूँ दिखाने के लिए। ठीक है,
मैं कोशिश करूँगा डेली मैं लाइव आकर के आपको कुछ नई चीज़ सिखा पाऊँ यहाँ पर, ठीक है। बेसिकली गेमिंग करना हमारा हॉबी भी था और आज वो सपना पूरा हो पा रहा है गेमिंग का, किसी की वजह से नहीं, अपनी खुद की मेहनत की वजह से। और खाली बैठने से अच्छा कुछ करिए, कुछ सीखिए, कुछ गेन करिए और डेली अपनी स्किल में नई नई चीज़ें ऐड करते रहिए। एक दिन ऐसा आएगा कि लाइफ आपको इजी लगने लगेगी। आप भी टाइपिंग सीखना चाहते हो तो आप हमसे जुड़ सकते हो, चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हो। मेरे साथ आप टाइपिंग सीखिए, मैं आपको बताता रहूँगा कैसे टाइपिंग करते हैं। बेसिकली टाइप करने का तरीका ये होता है कि सबसे पहले होम रो को सीखते हैं और इस तरह के जो इजी गेम है सिस्टम पर अवेलेबल हैं जो कि लाइव चलेंगे, केवल मतलब आपके सिस्टम में डाटा होगा तभी चलेगा। तो इस तरह का करके आप अपनी स्पीड बढ़ा सकते हो। डेली मैं रहूँगा लाइव, आपको सिखाता रहूँगा नई नई चीज़ें, नए नए तरीके पैसे कमाने के। आज के टाइम पे यदि आप टाइपिंग करना सीख लेते हो तो कहीं भी एज अ कंप्यूटर ऑपरेटर, एज अ टाइपिस्ट काम करके पैसे भी कमा सकते हो। साथ में आपके हाथ में स्किल रहेगी, किसी भी शहर में जाओगे, कहीं भी रहोगे, किसी भी ऑफिस में काम करोगे, आपको पैसे की दिक्कत नहीं होगी। और साथ में गवर्नमेंट जॉब की भी तैयारी कर रहे हो तो वहाँ पर भी टाइपिंग का टेस्ट होता है, ठीक है। अभी बैक टू टाइटल पे क्लिक करेंगे दोबारा से। यदि इस वेबसाइट का लिंक आप देखना चाहते हो, जाना चाहते हो इस वेबसाइट पे, तो आप अपने किसी भी ब्राउज़र में, मतलब चाहे क्रोम हो, चाहे फायरफॉक्स हो, चाहे आपका लैपटॉप हो, चाहे पीसी हो, चाहे मोबाइल हो, क्रोम में जाएंगे, वहाँ पे टाइप करेंगे जेट टाइप, टाइपिंग गेम है और ये आपको मिल जाएगा। इस पेज पे पहुँचने के बाद सबसे पहले न्यू गेम पे क्लिक करेंगे और नया गेम कुछ इस प्रकार से स्टार्ट होगा और साथ में म्यूजिक भी बजता रहता है। बेसिकली ये बच्चों के लिए होता है, जो बच्चे टाइपिंग सीखना चाहते हैं उनके लिए बहुत अच्छा है। इसके साथ मैं हिंदी के साथ साथ इंग्लिश टाइपिंग की भी वेबसाइट बताऊंगा आपको कि कैसे वेबसाइट पे जा करके आप टाइपिंग सीख सकते हो। क्योंकि आज के टाइम पे कोई भी ऑफिस हो, कोई भी जॉब हो, वहाँ कंप्यूटर और कंप्यूटर की टाइपिंग मस्ट है। कोई भी डाटा तैयार करना है तो बिना टाइपिंग के आप कैसे ही करोगे। हर बच्चे के लिए ये चीज़ इम्पोर्टेंट हो जाती है। आप अपनी स्कूलिंग के साथ साथ इस तरह की स्किल भी डेवलप करिए अपने अंदर, ठीक है, ताकि आपको कहीं भी ऑफिस में काम करने में दिक्कत ना हो। और एक उम्र के बाद, जैसे उम्र आपकी ज़्यादा हो जाती है तो इस तरह की स्किल सीखना थोड़ा मुश्किल हो जाता है। बट जैसे आप बचपन में हो, कम उम्र है आपकी, तो आप ये चीज़ ज़रूर सीख लो, और नहीं तो फिर जब ज़रूरत पड़ेगी तब तो आपको सीखना ही पड़ेगा। कोई भी ऑफिस हो, अब बिना कंप्यूटर के काम करना मुश्किल होता है। और हार नहीं मानना चाहिए दोस्तों ज़िंदगी में कभी भी, हमेशा कुछ ना कुछ सीखते रहिए। आई थिंक हमारे मोबाइल का डाटा ख़त्म हो रहा है, ठीक है, बट वो मैटर नहीं करता मेरे लिए। अभी 50% डाटा ख़त्म होने का मैसेज आया है, ठीक है दोस्तों। डाटा मैटर नहीं करता, यदि आप लोग लाइव जुड़ोगे तो डाटा फिर से मैं रिचार्ज कर लूँगा, ठीक है। बट जो लोग लाइव जुड़े हैं वो एक बार कमेंट कर दें ताकि मुझे पता चल जाए कि आप लाइव हो। जो भी लोग लाइव हैं, मैं देख पा रहा हूँ लाइव हैं, लेकिन फिर भी कमेंट नहीं कर रहे हैं।
फिर से मैं एक बार बैक टू टाइटल पर क्लिक करके देखता हूँ नया गेम खेल करके, क्योंकि इस तरह के गेम खेलने में मुझे मज़ा आता है। आपको भी मज़ा आ रहा होगा, आप देखते रहिए। RADIO, indeed, R art, PART, part, BIS, ठीक है। कोई एक लोग लाइव जुड़े हुए हैं, बस वो कुछ भी मैसेज या चैट नहीं कर रहे हैं, सिर्फ शांति से हमारी टाइपिंग को देख रहे हैं। ये भी हो सकता वो हमको जानते हो पर्सनली, इसकी वजह से वो हमको टाइम दे रहे हैं, बट कोई नहीं। देखा 332 का स्कोर आया आपकी बार। जैसे जैसे टाइम बढ़ता जाएगा आपकी जो टारगेट है वो कठिन आता जाएगा। आपकी टाइपिंग के जो वर्ड हैं कठिन आते जाएंगे, तो जैसी आपकी स्किल होगी उसके हिसाब से आप अपना स्कोर बना पाएंगे। ठीक है, अभी देखिए जो है 98% की एक्यूरेसी है और लॉन्गेस्ट स्ट्रिक 138 है। फाइनल स्कोर 475 है। वेव जो है और रीच जो है 6 की है। ठीक है, तो ऐसे आप गेम खेल सकते हो। ऐसे ही नई नई वेबसाइट्स मैं आपको बताता रहूँगा डे बाय डे। तो इसके लिए आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और वीडियो को लाइक कर दीजिए, वीडियो आपकी ये लाइव स्ट्रीम अच्छी लगी हो। ठीक है, बस इसी आशा के साथ मैं इस लाइव स्ट्रीम वीडियो को आज के लिए बंद करना चाहूँगा। कल फिर मैं शाम को 4 बजे लाइव स्ट्रीम आऊँगा, तो आपसे यही रिक्वेस्ट रहेगी कि आप जो है कल शाम को 4 बजे फिर से आइएगा। एक नई चीज़, एक नई वेबसाइट मैं आपको दिखाऊंगा जहाँ पर आप नई स्किल को डेवलप करके, सीख करके और अपने स्किल में ऐड कर सकते हो उस चीज़ को, अपने फ्यूचर को जो है अच्छा एक रुख दे सकते हो। भले ही एक गेम है, लेकिन ये आपकी एक प्रकार की स्किल है। सिस्टम पे बैठना है, टाइपिंग आना चाहिए। टाइपिंग नहीं कर पाओगे तो आपको ऑफिस में काम करने में दिक्कत होगी, चाहे गवर्नमेंट जॉब हो, चाहे प्राइवेट जॉब हो, चाहे आप कॉल सेंटर में जॉब करना चाहो या फिर किसी स्टूडियो में काम करना चाहो। बट टाइपिंग आना चाहिए, बेसिक है ना, हर आदमी के लिए नेसेसरी है। जो आने वाली जनरेशन है बिना सिस्टम के, बिना लैपटॉप के काम नहीं कर पाएगी, तो इसलिए मैंने टाइपिंग की ये वेबसाइट आपको बताई है। ठीक है, यदि बात करने में आपको कोई चीज़ बुरी लगी हो या मैं सही से बात ना कर पाया हूँ उसके लिए माफ़ी चाहता हूँ। और मिलते हैं एक नए लाइव स्ट्रीम वीडियो में कल 4 बजे। तो आपसे रिक्वेस्ट रहेगी कि आप ज़रूर आइएगा लाइव स्ट्रीम में। ठीक है, मिलते हैं अगले दिन। तब तक के लिए इस लाइव स्ट्रीम वीडियो को बंद करते हैं। ठीक है, आप अपना ख्याल रखिएगा और जय हिंद, जय भारत।